أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد وعلى علي بن أبي طالب وعلى سيد نساء العالمين وعلى أولاده المعصومين الطاهرين المعصومين واللعنة على أعدائهم من يومنا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العلي العظيم. السلام علیکم یا علی السلام مدد تمام مومنین مومنات کو قدر و احترام سے سلام پیش کرتا ہوں اور آپ تمام مومنین کا تہ دل سے شکریہ. آپ مومنین میرے ساتھ تعاون کرتے ہیں, میری ویڈیو دیکھتے ہیں اور زیارت کرتے ہیں اور دوسرے مومنین تک ویڈیو پہنچاتے ہیں. اپنے موضوع کو ابتدا کرنے سے پہلے, جناب حر کی زیارت پہ بات کرنے سے پہلے ایک میسیج آپ کو دینا چاہوں گا. میرا واٹس اپ موبائل خراب ہونے کی وجہ سے دو دن سے بند ہے. جن مومنین نے سلام کیا ان کو جواب نہیں دے پایا, معذرت چاہتا ہوں. جب موبائل بن گئی تو آپ کو ضرور اس کی رپلائی کروں گا. جو بھی آپ کے کوئی ایس ایم ایس ہو, عریضہ ہو تو مجھے ضرور آپ یوٹیوب شاکر علی نشفی پر ایس ایم ایس کریں, میں انشاءاللہ اسی ویڈیو میں آپ کو رپلائی کروں گا. آج میں ایک ویڈیو بنانے جا رہا ہوں جناب حر اور ان کی سیرت پہ, ایک جو آپ کو ویڈیو دکھاؤں گا, زیارت کراؤں گا اسی ویڈیو کے آخر میں. تو میں نے سوچا کہ اس ویڈیو بنانے سے پہلے جناب حر پر ایک مختصر ویڈیو بنائی جائے جس میں جناب حر کے بارے میں مختصر بتایا جائے. تو جتنا میں بتا سکوں انشاءاللہ آپ کو ان سے آگاہ کروں گا ان کی تاریخ سے مختصر. اپنے موضوع سے ابتدا کرنے سے پہلے ایک مقدمہ, کل شام کو ایک ایسی ویڈیو پیش کرنے جا رہا ہوں جس میں وہ کربلا کی منظر کشی کی گئی ہے. جب بھی آپ عاشور اپنی زندگی میں مولا حسین اگر آپ کو نصیب کرتا ہے, 11 محرم الحرام کا وہ منظر ضرور دیکھیے گا باب قبلہ پر. 11 محرم الحرام مغرب کی آزان سے پہلے ایک منظر کشی پیش کی جاتی ہے جس کی ابتدا مولا عباس کے باب قبلہ سے ہوتی ہے اور جس کی انتہا خیمہ گائے حسینی پر ہوتی ہے. آزان سے آدھا گھنٹہ یا 40 منٹ پہلے وہ ایک منظر کشی کربلا کا, وہ قافلہ جو کربلا سے لٹا ہوا قافلہ شام کی طرف لے جاتے ہیں. عرب کی سرزمین میں ہر گاؤں میں, عرب میں جہاں پہ میں رہتا ہوں عراق میں نجف الاشرف میں, وہاں پر میں نے دیکھا گاؤں میں, ہر گاؤں ہر شہر چھوٹا بڑا ایک منظر کشی پیش کرتا ہے جس میں دکھایا جاتا ہے کہ وہ شخص ملعون جس نے میرے مولا حسین کی آباد چھینی تھی, وہ جس نے یمنی عقود انگوٹھی اتاری تھی انگلیاں کاٹ کر, خدا کی لعنت ہو اس پر, وہ شخص جنہوں نے مولا حسین کا امامہ چھینا تھا, وہ جس نے مولا کا لباس, وہ جنہوں نے مولا عباس کے بازو قلم, ہر ایک اپنے اپنے وہ نیزے پر سر بلند کرتے ہوئے انعام کے لیے شام کی طرف جاتا ہے. وہ منظر کشی میں نے پیش کی ہے, خدا کی قسم جب آپ دیکھیں گے مجھے دعائیں دیں گے, اور جب بھی وہ منظر آپ کے ذہن میں گھومے گا آپ مجھے دعائیں دیں گے اور مولا حسین کو پرسا دیں گے. کل شام کو ویڈیو پیش کرنے جا رہی ہوں. جناب حر لاکھوں درود اور سلام, ایسے خوش نصیب, تاریخ میں دو ایسے خوش نصیب جس کو بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے بائی کہا اور سلام بھیجا. ایک حبیب ابن مظاہر الاسدی جن کے سلام پڑھنے پر مولا حسین علیہ السلام نے ایسی وفاداری کی ہے, اپنے دوست بچپن کے دوست کو جب خط لکھا تھا 2 محرم الحرام آپ ادھر پہنچے تھے کربلا کی زمین, تو ایک خط صرف پوری, جب کہتے ہیں کوئی پریشانی ہوتی ہے تو اپنا خط لکھتا ہے, تو مولا حسین نے اپنے وقت میں اپنے دوست کی خط لکھا تھا نصرت کے لیے. وہ حبیب تھا, جب وہ فجر کے ٹائم پہنچا مولا حسین کے پاس سلام کرتے ہوئے تو بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے ان کے اوپر سلام بھیجا. اور ایک حر تھا. حر کون تھا؟ جناب حر جب مولا حسین علیہ السلام کربلا میں پہنچے ہیں تو حر نے آپ کا راستہ روکا. حر نے کچھ اس طرح راستہ روکا, جب وہ راستہ آپ کی زلجنہ پہ انہوں نے ہاتھ ڈالا اور آپ کا راستہ روکا اور کہا میں مجبور ہوں آپ کے آگے جانے نہیں دیتا, تو اس وقت میرے مولا حسین نے تاریخی جملہ کہا ہے. مولا حسین نے ایسا جملہ کسی تاریخ میں کسی کو نہیں بولا, حر کو ایک جملہ کہا ہے تاریخ نے, وہ جملہ لکھا ہے. جب آپ کا راستہ روکا گیا آپ مولا حسین علیہ السلام نے کہا ہے حر تیری ماں تیرے ماتم میں روئے.
एक ऐसा जुमला था हुर सुनते ही लरज गया, उसके अंदर एक क्यामत बरपा हुई। और मौला हुसैन की तरफ जोश की तरफ देखकर कुछ ही देर के बाद अपनी नजरें नीचे की और गुस्से में आकर ये जुमला कहते हैं, अगर अरब की सरजमीन पर दुनिया में कोई भी मेरी मां का नाम लेता तो मैं उसको जरूर जवाब देता, मगर ए यब्न रसूलल्लाह, मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि आपकी मां सिद्दीका कुबरा का नाम अपनी जबान पे ले सकूं। मैं रसूल अल्लाह की बेटी का नाम जबान पे नहीं ले सकता। अल्लाह गवाह है, अगर तारीख में कोई और होता तो उसको पलट के जवाब देता। यह जुमला हुर का कहना ही बता रहा है कि मौला हुसैन ने हुर को क्यों कहा, यानी अपनी मां का एहतराम जब उसके दिल में डाला, क्योंकि पता था मौला हुसैन को कि हुर मेरी मां का एहतराम करता है। अल्लाह की कसम, पूरे आलम में जब भी कोई शिया ने हैदर करार के साथ मुनाजरा होता है, दुनिया के हर आलिम ने कहा है, जब दुनिया की किताबें पलट पलट कर पलट पलट के जब देखते हैं मुनाजरे में थक जाते हैं, एक वाहिद मौजू ऐसा होता है जिस पर अगर बात की जाए, किसी आलिम के अंदर ताकत नहीं होती, किसी रवायत के अंदर ताकत नहीं होती कि उसको जुटला सके। बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की कब्र आपके सामने शाहिद देती है, शाहिदी देती है कि बीबी सलामुल्लाह अलैहा की जब सीरत पे बात की जाती है तो दुनिया की हर किताब बंद हो जाती है। और फिर यही जुमला कहा जाता है कि वो मजलूमा थी और उनका हक छीना गया और उनके ऊपर जुल्म किया गया, और फिर वो जो मुनाजरा करने आता है वो पलट जाता है अपने दीन से और मुहब्बे मौला हुसैन बन जाता है। बरेसगीर में दो ऐसे आलमदीन जिनके नाम मुझे याद हैं, एक अल्लामा तिजानी स्वामी जिसकी मशहूर किताब है फिर मैं हिदायत पा गया, अपनी जिंदगी में वक्त मिले नेट पे भी मौजूद है, वो जरूर किताब पढ़िएगा। और उसके बाद दूसरा इस्माइल देवबंदी, जब आपसे पूछा गया बीबी सैयदा के हक के बारे में तो वहां पर उसकी जिंदगी पलट गई। तो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी बीबी सैयदा का नाम अपनी मां का उसके जहन में डाला, पता था जब मैं इसकी मां का नाम लूंगा तो वो मेरी मां का जब नाम नहीं ले सका एहतरामन उसकी तकदीर बदल जाएगी। मुख्तसर ये शब आशूर जब मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने इसके जुमला जहन में ये डाल दिया, तेरी मां तेरे मातम में रो, ये जनाब हुर के जहन में ये गूंजता गया। शब आशूर ऐसा वक्त आया, जनाब हुर खेमे से कभी बाहर जाते हैं कभी अंदर आते हैं, कभी बाहर जाते हैं कभी अंदर आते हैं। बेटा उठ के कहता है, बाबा इस तरह अपनी जिंदगी में मैंने नहीं देखा कि इतना बेचैन हो के कभी बाहर जा रहे हैं कभी अंदर जा रहे हैं, आराम क्यों नहीं फरमा रहे। हुर कहता है, बेटे अल्लाह की कसम मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैंने अपनी जिंदगी में इतनी बड़ी खता कैसे की, हुसैन इब्न अली का रास्ता कैसे रोका, मैं हुसैन इब्न अली की बैयत के लिए जा रहा हूं, जब मैं सोने जाता हूं मेरी कान पर बच्चों की आवाज आती है, अलतश अलतश अलतश, हाय प्यास हाय प्यास हाय प्यास, इन बच्चों की आवाज ने मेरी नींद उड़ा दी है। अब मैंने, हुर फरमाता है, अपने बेटे को मैंने देखा जब दो मुहर्रम अल हराम को हमारी फौज आई, मौला हुसैन के असहाब खुद मौला हुसैन हमारे जानवरों तक पानी पिलाया उन्होंने और हम उनके बच्चों पर पानी रोक दिया। और उसके बाद अपने बेटे को कहता है, ए मेरे बेटे मेरे हाथ बांध ले, मैं शर्मिंदा हूं कि मैंने हुसैन का रास्ता कैसे रोका, और मेरी आंखों पे पट्टी बांध ले कि हुसैन से नजरें नहीं मिला सकूंगा। अब ये अपने बच्चे को लेकर मौला हुसैन के पास आए, मौला हुसैन को पता चला कि हुर आ रहा है रात के अंधेरे में, अपने असहाब को बुलाया, जनाब अब्बास को बुलाया, कासिम को बुलाया, अली अकबर को बुलाया, आओ देखो कौन आया है हमारे मेहमान के लिए, मेहमान नवाजी के लिए। जब हुर आया अपने आप को मौला हुसैन के कदमों में फेंका, कहा ये अपना रसूलल्लाह मुझसे खता हो गई है मुझे माफ फरमा दीजिए। मेरे मौला हुसैन ने उसको उठाया अपने सीने से लगाया और कहा, ए हुर मेरे भाई खुदा तुझे सलामत रखे,
मौला ने उनको दुआएं दी और जनाब हुर ने एक तमन्ना जाहिर की, ए मेरे मौला हुसैन, मेरे आका यबना रसूलुल्लाह, मैं चाहता हूँ आप पर अपना बेटा कुर्बान करूँ। जब ये मौका आया, असर जब आशूर का वो वक्त आया, शफजर आशूर, सबसे पहले असहाब में से हुर का बेटा गया है। जब मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने इजाज़त दी हुर के बेटे को मक्तल गाह की तरफ, जब हुर का बेटा मक्तल गाह की तरफ गया है तलवार लेकर, इब्ने साद मलाऊन ने तमाम सिपाहियों को कहा इसको घेर लो, इनसार कर लो। जब हुर के बेटे को घेर लिया, इनसार किया और उसको जख्मी करके नेजे से ज़मीन पे गिराया गया, हुर के बेटे ने आवाज़ दी, बाबा मेरी मदद के लिए आ जाइए। जब हुर ने चाहा मदद के लिए जाने के लिए, मौला हुसैन ने हुर की दाढ़ी चूमकर कहा, ए हुर, किसी जवान बेटे के लाशे पे बाप इस तरह नहीं जाते हैं, कुछ देर ठहर जा, हुसैन खुद जाएगा तुम्हारे बेटे के मदद करने के लिए, नुसरत के लिए। मौला हुसैन जाते हैं, हुर के बेटे जख्मी को लेकर आते हैं और रावी कहता है, मैंने कुछ अजीब सा मंजर देखा, कुछ इस तरह सा मंजर देखा कि जब वो असर का वक़्त था, जब अपने बेटे को हुसैन इब्न अली मक्तलगाह की तरफ भेज रहे थे, कभी दाएं की तरफ देख रहे थे, कहीं बाएं की तरफ देख रहे थे और ये ख्याल कर रहे थे, मुझ हुसैन को भी कोई आकर कहे कि जवान बेटे को मक्तलगाह की तरफ कोई बाप नहीं भेजता। रावी ने कहा, मैंने देखा जब अली अकबर को होजीन से ज़मीन पर गिराया गया, मौला हुसैन को मैंने देखा, उसकी आंखों से नजरें चली गई और जिस तरह बच्चा बच्चा जिस तरह घुटनों के बल जाता है, आवाज देते हुए कहता, मेरे है बेटे अली अकबर, हम शक्ले पयंबर हुसैन, अपने बाबा को आवाज दो, किधर हो, मेरी आंखों की बिनाई चली गई। और रावी ने कहा, मैंने देखा हुसैन इब्ने अली अली अकबर पे लाशे पे नहीं बैठे, नहीं पहुंच पाए, हुसैन इब्ने अली से पहले उनकी बेटी, उनकी बहन, उनकी माँ, जनाबी अली अकबर की माँ बीबी ज़ैनब हुसैन इब्ने अली की बहन, मौला हुसैन से पहले जनाबी अली अकबर पे जख्मी हालत में आपको गोदी में उठाया। वसे आलमुल्लज़ीन ज़लमू अय्यमुन कलबिजन कलबून, या अल्लाह तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, जिसकी बारे में आयमा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब भी करबला जाओ सबसे पहले हुर की ज़ियारत करो। मेरे मौला, जिसने आज तक मेरे मौला हुसैन की ज़ियारत नहीं की, जनाब हुर की ज़ियारत नहीं की, उन सबको ये ज़ियारत नसीब फरमा। मेरे मौला, दुनिया भर में भी जहाँ पर यह बीमारी और बाबे जहां पर भी ये परेशानियां, उसको दूर फरमा। हम अपने मौला हुसैन के रोजे को इस तरह नहीं देखना चाहते हैं, हम अपने मौला अमीर कायनात के रोजे को जन्नतुल बकी की तरह वीरान नहीं देखना चाहते हैं, हम सामरा काज़मैन खुरासान को इस तरह वीरान नहीं देखना चाहते हैं। अल्लाहुम्मा अज्जिल ले वलीयकल फरज, अल्लाहुम्मा अज्जिल ले वलीयकल फरज, या अल्लाह तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद को, हमारी ये नौकरी अपनी बारगाह में कबूल मकबूल फरमा। दुनिया भर में जहाँ पर भी अज़ादार मुझे दुआओं के लिए कहते हैं, अरीज़े कहती हैं, अपने मौला के पास जाके दुआओं करो, मेरा जिगर फटने लगता है, मैं मौला के पास जा तो नहीं सकता, मगर जितने कदम भी जाता हूँ दूर होके मौला को कहता हूँ, मौला फलहाँ आपके चाहने वाले ने ये अरीज़ा पेश की है, किसी ने सलाम भेजा है, किसी ने बीमारी ने कहा है, किसी ने कर्ज़ के लिए कहा है, मेरे जब भी ये दरवाज़े खुलेंगे मौला के बारगाह में जाकर मैं हाज़िर होऊंगा, आप सबके अरीज़े भी पेश करूंगा। मैं शर्मिंदा हूं कि मौला के रोज़े पर वहां पर इजाज़त नहीं है, 15 शाबान एक मौजज़े पे गया हूं, अगर ऐसा मौजज़ा मेरी ज़िंदगी में दोबारा होता है तो मैं आपके अरीज़ा और आपके सलाम मौला के बारगाह में पेश करूंगा। मौला हमारी इस ड्यूटी को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ते मोहम्मद वाले मोहम्मद को, दुनिया भर में जहाँ पर भी मौला के अज़ादार परेशान है, मुसलमान जो भी इंसान परेशान, उनकी मुश्किलात आसान फरमा, हर चाहने वाले को करबला की ज़्यारत नसीब फरमा। या अल्लाह हमारी इस नौकरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। मैं चाहता हूँ दुनिया भर के जहाँ पर भी दुनिया के मोमिनीन रहते हैं उन तक ये तमाम वीडियो मैं अपनी पहुँचाऊँ, ताकि करबला में जो वाकयात हुए हैं, जिन शहजादों को आज तक इस कोई नहीं जान लेके जाता, उनकी कब्रों पर रोशनियां नहीं डालता, मैं इंशाल्लाह एक मिशन मैंने कायम की है, मौला मुझे इसमें मदद और तौफीक दे कि मैं हर शहजादे को जिनकी कब्र पे कोई नहीं जाता, मैं इंशाल्लाह आपको लेके जाऊंगा, हम मिलकर उसके रोज़े पे जाएंगे, उनको आबाद करेंगे। इंशाल्लाह मेरे इस मिशन में साथ दीजिएगा, मैं आपके लिए दुआ गो हूँ कि मौला हुसैन आपकी भी नुसरत करें, आपको भी करबला नसीब करें, आपको चहलो मुहर्रम करबला में आना नसीब करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाल मोहम्मद वअज्जिल फरजहुम।
इस मुद्दे को हर मोमिन तक पहुँचाएगा ताकि जनाब हुर की सीरत से वाकिफ हो सके कि किस तरह रुमाल फातिमा, किस तरह आजमत बीबी सैयदा ने हुर को हुर बनाया है। अल्लाह की कसम, मेरे मौला हुसैन वो नहीं है कि अपनी ज़िंदगी में जिसने एक हुर बनाया। हुसैन इब्ने अली उसे कहते हैं कि जिस तक जब तक वो अपनी ज़िंदगी में है, जब तक अपनी ज़िंदगी में वो हुर बनाता रहता है। क्योंकि जब भी मौला हुसैन के पास कोई खतागार आके ये कहता है मौला मुझे अपनी ज़िंदगी में खताएं हुई हैं, मुझे माफ़ करो, मौला हुसैन उस ज़माने का हुर उसे बना देता है। करबला के बाद उसकी ज़िंदगी तब्दील हो जाती है। आपने देखा होगा करबला से जो भी पलटा है उसकी ज़िंदगी बदल जाती है, वो इस ज़माने का हुर बन जाता है, उस ज़माने का हुर बन जाता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आइए जनाब हुर की ज़ियारत करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली सलाम मदद। इस वक्त मैं मौजूद हूँ एक मकान पर जिसे पहचाना जाता है जनाब हुर अलैहि सलाम के नाम से। ये हुर है, वो हुर है जिसे मौला हुसैन अलैहि सलाम ने लकब दिया, मैं हुर तू दुनिया और आखिरत में हुर है। काश के मदीने में आता तो हुसैन तेरा कर्जा उतारता। तो मौला हुसैन अलैहि सलाम ने अपनी माँ का रुमाल इनको दिया और इसने अपने हुर अलैहि सलाम ने अपने बेटे और ख़ुद भी मौला हुसैन पे कुर्बान हो गए। और मौला हुसैन अलैहि सलाम ने इनको जो रुमाल अता किया जिसकी फजीलत यह है कि आज इनका मकबरा जहाँ पर पूरी दुनिया आते हैं। जनाब हुर अलैहि सलाम का रोज़ा तहर है, उनकी ज़रह और तलवार भी मौजूद है यहाँ पर। हज़रत हुर अलैहि सलाम मौला हुसैन से जिसने वफा की, ये इनकी ज़रह है सामने जो पड़ी हुई है और तलवार। मैं आपके साथ शाकिर अली अब्बासी नजफ़ अशरफ से। और ये उनकी मज़ार जनाब हुर करबला में। मौला हुसैन ने कहा है जो भी करबला आए तो पहले हुर को सलाम करें और फिर माद में मेरे पास आए। रिवायत में मिलता है जो भी करबला में आए जनाब हुर को सलाम करें और उसके बाद फिर। मैं आप सबको दुआ में याद रखूंगा, आप भी मुझे याद करें। इंशाल्लाह मौला आप सबको जनाब हुर की ज़ियारत और करबला आना नसीब करें। और ज़ायरीन से इल्तमास है जो भी करबला आए पहले जनाब हुर पे जाएं और उसके बाद मौला हुसैन के रोज़े पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।